Hi, good morning, guys. Welcome back to my channel Indian Lifestyle। हाँ, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, बहुत उजाला हो गया है और मुझे आज लेट हो गया है उठने में। एक्चुअली लेट क्या, छुट्टी थी सबकी। तो मैं अभी अभी जस्ट उठ के आई हूँ और आज मैंने व्लॉग बिल्कुल मॉर्निंग में शुरू कर दिया है। बज रहा है अभी आई थिंक 7:15 हो रहा है। और आज मुझे थोड़ा सा लेट हो गया है उठने में, क्योंकि सबकी छुट्टी थी और इस वजह से मैं थोड़ा सा लेट उठी हूँ आज। रात में देर से सोई थी तो एंड कोई ख़ास काम नहीं था, तो बस इस वजह से। और अभी मैं जा रही हूँ नहाने। उससे पहले मैं करूँगी मम्मी का काम। लाइक ये आप देख रहे हैं, तो मैं डालूँगी अभी पेड़ों में पानी एंड लगाऊँगी छत पे झाड़ू। उसके बाद मैं जाऊँगी नहाने, तब तक पानी गर्म हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग एंड आई होप आपको पसंद आएगा। गाइज़, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आवाज़ भारी हो रही है क्योंकि सो के उठी हूँ और अभी तक गला और तबीयत बिल्कुल सही नहीं है, तो थोड़ा सा आवाज़ भारी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गैस, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं लगा रही हूँ छत पे अपनी झाड़ू। और बेसिकली यहाँ कोई कूड़ा नहीं होता है, पर जो पेड़ पौधे होते हैं जिनके यहाँ गार्डन वगैरह होगा उन्हें पता होगा कि यहाँ बेसिकली पत्तियों का कूड़ा होता है। जो पेड़ की पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं वो झड़ के गिरती रहती हैं, तो आप डेली झाड़ू मारते हो यहाँ, बट फिर भी आपको उतना ही कूड़ा मिलता है। इसीलिए मेरी मदर इन लॉ आती हैं, वो डेली छत पे आती हैं, क्योंकि एक तो उन्हें अपने पेड़ों से बड़ा प्यार है। दूसरी चीज़, यहाँ झाड़ू मारनी होती है और मैं भाभी नीचे मॉर्निंग में किचन के काम में बिज़ी होते हैं, तो हम आ नहीं पाते, हमें टाइम हो जाता है आते आते। तब तक वो अपना झाड़ू यहाँ मारती हैं और उन्हें पानी डालना होता है, तो पानी डालने के बाद छत गीली हो जाती है, तो इसलिए वो पहले झाड़ू लगाती हैं। और उनकी आदत है कि पत्तियाँ जो पीली होती हैं वो हाथ से ही तोड़ लेती हैं, कोशिश करती हैं, तो नीचे कम गिरती हैं। और उसके बाद वो पानी डालती हैं। तो आज था संडे, पहली चीज़ तो किसी को कहीं जाना नहीं था और मम्मी तो आपको पता ही है कि है नहीं घर पे, तो इसलिए मैंने सोचा मैं मॉर्निंग में पानी वगैरह डाल के झाड़ू लगा के काम ख़त्म कर देती हूँ। फिर किचन में जाती हूँ, क्योंकि किसी को जल्दी नहीं थी जाने की, सब घर पे ही थे। और जिसको जहाँ जाना भी होगा ना वो लेट जाएगा, तो इस वजह से मैंने सोचा पहले ये काम कर लेती हूँ और उसके बाद चलती हूँ नहा धो के किचन में। तो बस अभी यहाँ पेड़ों में पानी पड़ जाएगा मेरा, उसके बाद मैं निकलूँगी। और एक चीज़ और है, जैसे मुझे गार्डनिंग का शौक़ नहीं कह सकते हो आप, शौक़ नहीं है। और मुझे बहुत ज़्यादा पता भी नहीं है इन चीज़ों के बारे में, तो मैं कितने भी अच्छे से पानी डालूँ ना, मम्मी जब भी वापस आती हैं, वो कहीं भी बाहर जाएं, वो बोल के जाएंगी ऐसे डालना ऐसे डालना, इस पेड़ में इतना पानी डालना है, इसमें ज़्यादा डालना है, इसमें कम डालना। बट मैं कितनी भी अच्छे से डालूँ, या मैं क्या कोई भी घर में कितने भी अच्छे से डाले, बट मम्मी जब आएंगी, हाय रे मेरा ये पेड़ सूख गया, हाय रे इसमें पानी तुमने ज़्यादा डाल दिया, ये वाला सूख गया, ये वाला गीला कर दिया। तो एक्चुअली हम लोगों को आइडिया नहीं है उतना। मम्मी को पसंद भी है, बहुत शौक भी है उनको गार्डनिंग का, तो वो बहुत लगी रहती हैं इनमें। तो इसलिए वो जब भी घर से बाहर जाती हैं, उनको सबसे ज़्यादा चिंता अपने पेड़ पौधों की होती है। तो बस अभी पानी वगैरह पड़ जाएगा, देन मैं चलूँगी। और ये देखिए, कुछ भी कहिए, अच्छे बड़े लगते हैं पेड़ पौधे, सुबह सुबह ग्रीनरी जब आप देखते हो अपने घर में। और हमारे यहाँ कभी भी पूजा के लिए बाहर से फूल लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मम्मी ने इतने पेड़ पौधे लगाए हुए हैं कि घर में ही फूल हो जाते हैं, बल्कि अड़ोस पड़ोस वाले भी ले जाते हैं आके।
ये करी पत्ता है हमारा। और दूसरी चीज़ एक मैं आपको बता दूं कि मम्मी सिर्फ गार्डनिंग ऐसे ही नहीं करती हैं कि पानी डाला और बस हो गया। वो एक्चुअली पौधे बनाती हैं, जैसे फ्लावर, जब भी किसी पेड़ का फूल गिरता है तो उसमें बीज आते हैं, तो बीज कलेक्ट करती रहती हैं, फिर उसको अलग गमले में डालती हैं और वापस से उससे नया पौधा तैयार करती हैं, फिर जिसको चाहिए होता है उसे दे देती हैं या अपने ही घर में बड़ा कर लेती हैं। तो वो इस तरीके से करती हैं और एक एक पेड़ उनका बहुत टाइम तक चलता है। ये देखिए हमारे बैंगन के पेड़ लगाए मम्मी ने। ये अभी जल्दी लगाए थे कि लगा के देखते हैं बैंगन एंड टमाटर, तो देखते हैं चलते हैं कि नहीं चलते हैं। फ़िलहाल तो ट्राई कर रहे हैं, अगर ये दोनों चल गए तो हमें बैंगन ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए बाकी का पानी जो बचा हुआ है मैं वो डाल दूँगी। और ये सारी चीज़ें मैं नहीं कर पाती हूँ, मैं क्या इवन घर में कोई नहीं कर पाता है, सिर्फ मम्मी को शौक़ है इन चीज़ों का। तो मम्मी इसमें लगी रहती हैं आकर के बहुत टाइम तक। तो बस देखिए आप लोग आज का व्लॉग एंजॉय कीजिए। पेड़ पौधे किस किस को शौक़ है गार्डनिंग का, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाय। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, धूप निकल आई है। कल से यहाँ ठीक ठीक धूप हो रही है, वरना मौसम यहाँ का बड़ा ही अजीब सा था, बादल हो रखे थे और धूप अच्छी नहीं हो रही थी। तो बस बड़ा अजीब अलग सा लग रहा है। आज थोड़ा सा मैं देर से उठी हूँ और ये एक्चुअली जो मैंने किया ना, अभी झाड़ू लगाई यहाँ पे और ये पेड़ों में पानी डाला, ये मम्मी का काम था। मम्मी रहती हैं तो मम्मी रहती हैं तो वो अपने पेड़ पौधों की केयर वही करती हैं। तो मोस्टली सुबह सुबह वो आती हैं, अपना नीचे जो भी उनके काम होते हैं वो ख़त्म करती हैं। काम इन द सेंस वो सुबह उठती हैं, अपना फ्रेश होना एंड जो भी ग्रीन टी वगैरह लेना, उसके बाद वो छत पे आती हैं, छत पे झाड़ू मारती हैं इस पे जो भी पेड़ पौधों, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे जो धूल मिट्टी होती है वो होती है और पेड़ पौधों की पत्तियाँ वगैरह होती हैं, कूड़ा होता है। तो सुबह सुबह में आती हैं, अपना डेली यहाँ झाड़ू लगाती हैं, फिर अपने पेड़ पौधों के साथ आधा पौन घंटा 1 घंटा बिताती हैं, फिर जाती हैं। अब उस आधे 1 घंटे में पानी डालती हैं, मतलब पानी डालती हैं, बाकी अपने पेड़ पौधों से बातचीत करती होंगी आई थिंक। तो बस ये काम मम्मी का था और मम्मी अभी है नहीं क्योंकि वो दीदी के साथ गई हैं देहरादून। तो बस उनका ये काम मैं कर रही हूँ, तो इसीलिए आज मैंने सुबह सुबह ही पानी डाल दिया। हाँ, क्योंकि फिर धूप हो जाती है और धूप में पानी डालते नहीं है पेड़ों में। तो बस अभी पेड़ों में पानी पड़ गया, यहाँ झाड़ू लग गई। अब मैं जा रही हूँ नहाने एंड नहाने के बाद मैं जाऊँगी किचन में, जो मेरे रूटीन के काम है वो शुरू हो जाएंगे। एंड देखती हूँ आज मैं क्या क्या दिखा पाती हूँ, क्योंकि मेरा फर्स्ट ऐसा ब्लॉग है जो मैंने मॉर्निंग से स्टार्ट किया है। चलिए ट्राई कर रही हूँ और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलो नहा लेते हैं और फिर चलते हैं नीचे किचन में। तो गाइज़ मैं नहा के अपने किचन में पहुंच गई थी और ये देखा आपने, जैसा कि मैंने शिमला मिर्च एंड गाजर गाजर काटी हुई है। आज संडे था तो नाश्ते में मैं बनाने जा रही थी पास्ता, तो सब्जियां मैंने काट ली थी एंड देन उसके बाद अदरक और लहसुन, ये देखिए आप, ये कट किया था। पास्ता मैंने बॉईल करके रख लिया था और उसके बाद ये देखिए मैंने अदरक लहसुन पकाने के बाद सारी सब्जियां डाल दी थी। सब्जियां जब थोड़ी सी मुलायम हो जाएंगी, अभी हम इनको ढक देंगे तो हल्की सी मुलायम हो जाएंगी, उसके बाद हम इसमें पास्ता ऐड करेंगे। और आज पास्ता बनाने जा रही थी क्योंकि इनको बहुत पसंद है पास्ता, तो इन्होंने ही स्पेशली बोला था बनाने के लिए। तो बस अब ये देखिए मैंने ढक दी है इसको। और ये भगोने में है हमारी मलाई दूध की, तो अगर कभी हमें फ्रेश क्रीम यूज़ करनी होती है तो हम ये यूज़ करते हैं। ये है अमूल का चीज़। तो क्यूब ख़त्म हो गई थी क्योंकि, तो फिर मैं यहाँ पे स्लाइसेस यूज़ कर रही हूँ, स्लाइस रखी हुई थी। और ये देखिए सब्जियाँ हल्की मुलायम हो चुकी हैं। अब हम इसमें पास्ता ऐड करेंगे, जो हमारा बॉइल्ड पास्ता रखा हुआ है। एंड गाइज़ अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो अगर आप चाहेंगे तो मैं अलग से इस रेसिपी को शेयर कर दूँगी आपके साथ। और ये क्रीमी पास्ता है, तो इसमें इसलिए हम ये मलाई और चीज़ डाल रहे हैं। इंडियन पास्ता होता तो हम सिर्फ पास्ता सॉस डालते,
तो आप लोग बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको हमारा पास्ता, कैसी लगी आपको ये रेसिपी। एंड अगर आप चाहोगे तो मैं बिल्कुल शेयर कर लूँगी आपके साथ अलग से इस रेसिपी को। तो अभी ये हमारा पास्ता लगभग रेडी हो गया है। अभी मैं इसमें सिर्फ चीज़ की स्लाइसेस डाल रही हूँ एंड देन क्रीम डालूँगी। और भाभी बगल में चाय बना रही हैं। और संडे का दिन है, आप देख रहे हैं किचन कितना फैल गया है हमारा, क्योंकि सारे लोग घर में होते हैं, किसी को कुछ चाहिए होता है, किसी को कुछ चाहिए होता है, तो इतना टाइम नहीं मिलता है कि हम समेट पाएँ कुछ भी। तो लास्ट में ही समेटते हैं, जब नाश्ता वगैरह सब कर लेते हैं उसके बाद। तो ये देखिए, अब हम बस थोड़ा सा वेट करेंगे ताकि चीज़ मेल्ट हो जाए और क्रीम जो हम डालेंगे वो अच्छे से मिक्स कर देंगे। देन इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च भी हम ऐड करेंगे ताकि हल्का सा तीखा लगे। वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसा आपको चाहिए तीखा। तो गाइज़ यहाँ पे हमने सारी चीज़ें ऐड कर दी हैं, लाइक क्रीम एंड चीज़ एंड पास्ता सॉस जो मैंने बताया था, बट मैंने नहीं डाला है यहाँ पे क्योंकि इन्होंने मना कर दिया था, इनको बिल्कुल क्रीमी पास्ता चाहिए था। तो इस वजह से इन्होंने सॉस मना कर दिया कि उसका टेस्ट इन्हें इंडियन में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इन्होंने बोला था सिर्फ क्रीम एंड चीज़ डाल के बनाना है, तो इस वजह से मैंने नहीं डाला था यहाँ पे, बट आप डाल सकते हो, टेस्टी लगता है। तो बस अभी सारी चीज़ें मिक्स कर दूँगी मैं, मेल्ट हो जाएगी चीज़ एंड क्रीम, देन ये बन के हो जाएगा रेडी। एंड गाइज़, अगर आपको अच्छा लगा वो वीडियो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को मेरे, एंड शेयर करना वीडियो बिल्कुल मत भूलिएगा। ये रहा मेरा पास्ता, और बताइएगा कैसा लग रहा है, आप सबके लिए भी है ये, तो प्लीज़ टेस्ट कीजिए। और ये रहा बचा हुआ पास्ता, ये इनके लिए है, इसमें मैं चीज़ एंड क्रीम एक्स्ट्रा ऐड करूँगी। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। बताइएगा ब्लॉग कैसा लगा है। थैंक यू सो मच।